इस दुनिया में काफ़ी सारे बर्ड्स हैं, लेकिन इस दुनिया का सबसे ब्यूटीफुल बर्ड कौन सा है? तो वो है गोल्डन फिजेंट। ये चाइना में पाया जाता है और इसे पहाड़ी और जंगल का इलाका काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है और इसका लाइफ स्पैन जंगल में 5 से 6 साल तक होता है, वहीं कैद में 14 से 15 साल, क्योंकि खुले में इनका काफ़ी सारे जंगली जानवर शिकार कर लेते हैं। चाइना के लोग इस बर्ड को अपना गुड लक भी मानते हैं। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें।